नमस्कार मित्रों, मैं गोवर्धन साहू आप सभी का एंजॉय नेचर्स गिफ्ट इंडिया यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। हर बार अपनी बात होती है कि जो भी नेचुरल वनस्पतियां हैं, नेचुरल दवाइयां हैं, उनसे हम किस तरह से अपना स्वास्थ्य ठीक रखें, किस तरह से रोगों से लड़ने की ताकत को बढ़ाएं और किस तरह से जो प्राकृतिक उपचार करके हम हमेशा फिट रहें। मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया करें, जिससे कि मैं अपनी सेवाएं आपको दे सकूं। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, ताकि जब भी हमारा कोई नया वीडियो बने तो आपकी सेवा में हम पहुंच सकें। तो मित्रों, अभी जो आप ये देख रहे हैं अजवाइन, ये अजवाइन के पत्ते हैं। ये बहुत ही मोटे पत्ते होते हैं, जो ये देखिए मोटे होते हैं, और इनकी तीव्र अजवाइन की जैसी खुशबू आती है और सारे गुण इसमें अजवाइन जैसे ही होते हैं। अब अजवाइन के गुणों से कौन परिचित नहीं है, ये कहने की ज़रूरत नहीं है। ये संपूर्ण भारत में पाया जाता है और बहुत सारे इसके गुण होते हैं, बहुत सारे रोगों में ये काम आता है। विशेष करके आज जो मैं आपको आपकी सेवा में ये प्रस्तुत कर रहा हूँ, खांसी और जुकाम में इसका एक बेहद उम्दा नुस्खा है। खांसी जुकाम में इसके लिए खांसी जुकाम के अलावा ये आपके ब्लड को भी साफ करेगा, ख़ास तौर से जो भी फ्री रेडिकल्स होते हैं अपने अंदर, उनको ये करता है, मुक्त करता है, हटाता है, जिससे कि हमारा इम्यून सिस्टम पावरफुल होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। वैसे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें होती है, बहुत सारे गुण इसके होते हैं, फिर भी मैं बता दूं, इसमें विटामिन ए, सी, ई, साल्ट, मिनरल्स आदि होते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ट्रेस एलिमेंट्स जो कि हमारे बॉडी को बहुत ही आवश्यक होते हैं, वो इनमें भरपूर मात्रा में होते हैं। तो दोस्तों, यही चीज़ें अब हम कैसे काम में लें, इसका मैं बताता हूँ। मैं आज इसके बारे में दो चीज़ें ही बता रहा हूँ। एक तो खांसी जुकाम में इसके 10-12 पत्ते लें, उनको पानी में उबालें, आधे लीटर पानी में उबालें। जब पानी 3/4 रह जाए तब तक उबालें। फिर इसके अंदर आप नींबू मिलाएं। नींबू मिलाकर जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसे सीधा पी सकते हैं, या फिर स्वाद के लिए आप इसमें हनी ऐड कर सकते हैं। जब आप शहद मिलाएंगे तो इसके गुण और अच्छे बढ़ जाएंगे, साथ ही स्वाद भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ये जो मैं बता रहा हूँ, ये बहुत ही कारगर नुस्खा है। इसको आप ज़रूर काम में लें। खांसी जुकाम जो हटीली खांसी हैं, उसमें ये बहुत अच्छा काम करेगा। इसके अलावा इसका स्वाद बढ़ाने में भी काम आता है अजवाइन को पत्तों का। इसकी बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़ियाँ बनती है, बहुत सारे लोग पराठों में भी डाल के खाते हैं। इसका बहुत सारे लोग
जूस बनाकर भी सेवन करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही गुणों से भरपूर एक औषधि है, जिससे हम अनभिज्ञ रहते हुए उपयोग नहीं ले पाते हैं। देखिए, आयुर्वेद में हमारे पास बहुत ही एक समृद्ध परंपरा है, समृद्ध दवाइयों का भी समृद्ध जो हर्बल आपके मटेरियल्स हैं, इनके जो डेरिवेटिव्स हैं, वो सारी चीज़ें कम से कम अपने को मिल जाती है। और ये जो पादप मैं आपको बता रहा हूँ, पूरे भारत में आपको हर जगह अवेलेबल है। तो आप स्वाद या जायका बढ़ाने में भी काम ले सकते हैं, स्वस्थ रहने में भी काम ले सकते हैं। इसके बहुत सारे गुण हैं जो मैं किसी अगले वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तब तक के लिए आप इसका आनंद लीजिए। धन्यवाद।